हेलो दोस्तों, आज BS6 गाड़ी चेक कर रहे हैं। कस्टमर की वॉइस है कि क्राउन से आवाज़ आ रही है। अभी टायर फ्री करके गाड़ी चेक कर रहे हैं। क्राउन की कोई आवाज़ नहीं लग रही, क्राउन में कोई दिक्कत है। तो अभी एक बार इसकी फ्लंच, क्रॉस, साइड की पल्ले, खड़ी पल्ले वगैरह चेक करेंगे जैक को रिमूव करके। बाकी क्राउन से कोई आवाज़ नहीं है। तो सारा चेक कर लिया। इसके घेर के पीछे वाली फ्लैंज की कपलिंग वगैरह लूज है, होने के कारण आवाज़ आ रही थी। ये चेक नट लॉकिंग पुलर की मदद से चेक नट को टाइट करके घेर वापस चढ़ाएंगे। गाड़ी की ट्रायल ले ली, भी कोई क्राउन से आवाज़ नहीं आ रही थी।